पिछले आठ दस घंटे से स्मृति ईरानी और सुधीर चौधरी की अंदर ऐसा नहीं कि सुधीर चौधरी ने कोई कर रहे सुधीर ने एक बहुत मासूम सा सवाल पूछ लिया था स्मृति ईरानी से और उस मासूम सवाल के ऊपर स्मृति ईरानी जिस तरह से बोखला उठी तमतमा गई देखिएगा जरूर और देखने के बाद सोचिए और समझिए कि आज सरकार सत्ता का जो अहंकार है घमंड है वो किस कदर चढ़ करके बोल रहा है कि सुधीर चौधरी जैसे जो इतने जो है प्रिय लोकप्रिय जो इनके खुद के एंकर आप कह सकते हैं वो लोग जो चौबीसों घंटे इनके बारे में कसीदे पढ़ते थकते नहीं है वो लोगों को भी ये बकसना नहीं चाहते उन लोगों को भी ये मक्खन नहीं लगाते हैं अगर ये सवाल अगर वो लोग भी इनसे सवाल पूछ ले तो सुधीर चौधरी ने बस मासूम से सवाल ये पूछा था कि मैडम स्मृति ईरानी जी जब ढाई सौ रुपए किलो टमाटर हो गया था तो क्या उस महंगे टमाटर को लेकर के आपके घर में भी चर्चा होती है होती थी यह सवाल पूछ लिया इतना सामान्य सा सवाल मैडम तम तमा गई इतना सुनते ही वीडियो है थोड़ा सा मैं आपको सुना भी दूंगा तम तमा गई मैडम और मैडम ने तम तमाते हुए कहा कि देखो सुधीर चौधरी ऐसे वैसे सवाल मत पूछो अगर इस तरह से सवाल पूछने लगोगे तो मैं भी पूछ लूंगी क्या हुआ था जब आप जेल के अंदर थे क्या हुआ था सुधीर चौधरी जब तुम जेल में थे तब मतलब कि टमाटर का सवाल क्या पूछ लिया सुधीर चौधरी को सीधा उठा करके जेल के अंदर बैठा दिया कि बताओ जेल के अंदर तुम्हारे साथ क्या हुआ था और हैरानी की बात पता है क्या है क्या ये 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 जहां पर ये चल रहा था प्रोग्राम ये इंटरव्यू ये कोई ऐसा नहीं था कि बंद कमरे के अंदर हो रहा था तो चलिए कोई किसी ने देखा नहीं देखा इसको बाद में वीडियो को एडिट करके हटा करके निकाल भी सकते हैं ऐसा भी कुछ ये जो पूरा प्रोग्राम चल रहा था ये इंडिया टुडे का कॉन्क्लेव हो रहा था इंडिया टुडे का जो कॉन्क्लेव होता है बड़ी सारी मंच सजाते हैं ये लोग सामने सारे पत्रकारों को नेताओं को बुलाते हैं दो दिन दो दिन तक तीन दिन तक पूरा जो है उनका कार्यक्रम चलता रहता है सब लोग आते हैं कोई मुख्यमंत्री आ रहा है कोई मंत्री आ रहा है और सामने जो है वो आज तक चैनल की मालकिन और मालिक दोनों बैठे हुए थे अरुण पुरी और कलीपुरी दोनों वहां पर बैठे हुए थे और उन्हीं के सामने उनके सबसे बड़े एंकर क्योंकि सबसे बड़ा शो सबसे बड़ा टाइम जो है वो प्राइम टाइम वो सुधील चौधरी के पास आज तक चैनल का आज तक चैनल के सबसे बड़े एंकर को आज तक चैनल की मालिक और मालकिन के सामने एक मासूम सा सवाल अगर पूछ लेती है, पूछ लिया जाता है तो सीधा जेल का जो है जेल के अंदर से जो है वो फिर बातें होती हैं सोचिए और लोग जो है जो सवाल हम लोग कहते हैं कि ये गोदी मीडिया नहीं बन गए क्यों बन गए फला हो गया ये हो गया है। तो जरा इन लोगों की इन लोगों के ऊपर तरस खाइए सुधीर चौधरी जैसे लोगों के ऊपर तरस खाइए कि ये लोग क्यों नहीं बात करते हैं एक जरा सा सवाल पूछ लिया जरा सा सवाल और उसमें इतनी भी शर्म नहीं की कि इतना बड़ा कार्यक्रम हो रहा है सामने हजारों लोग बैठे हुए हैं और मालिक बैठा हुआ है खुद और मालिक की पत्नी बैठी हुई इतनी भी शर्म नहीं की गजब की बात है सोचिए जरा इस बात को गहराई से समझिए इसको लेकर के तो सोशल मीडिया में बाढ़ आई हुई है तमाम तरह की बातें लिख रहे हैं कुछ प्रतिक्रिया मैं आपको दिखा भी दूंगा लेकिन यह समझने वाली बात है कि आज सत्ता जो है वो अपने खिलाफ एक इतनी शब्द भी नहीं सुन सकती है

जो शब्द है ना कि क्या हुआ सुधीर जी जब जेल में थे आप ये बड़े शब्द जो है वो ऐसे हैं कि ये पूरी तरह से पोल खोल करके रख देते हैं सुनिए जरा एक बार फिर से सुन लीजिए क्या हुआ जब आप जेल में थे, सुधीर जी, क्या हुआ में थे? तो ये जो चीजें हैं ये जो चीजें हैं ये साफ तौर साफ तौर पर बता रही है कैसी हालत जो इन लोगों की हो गई है यह सवाल बस इतना सा सवाल और इसके बाद में मैडम कैसे तम तमाउटी कैसे जो है वो पूरा माहौल बदल गया सब लोग सन रह गए क्योंकि ऐसी बात सुधीर चौधरी ने सुधीर चौधरी को किसी ने नहीं कही थी और किसी ने किसी को भी नहीं कही थी ठीक है सुधीर चौधरी का एक वो मामला है कि वो सौ करोड़ रुपए की जो है वो रिश्वत मांग रहे थे एक स्टिंग ऑपरेशन हो गया और सुधीर चौधरी ने कहा था कि आपकी खबर को दबा देंगे सौ करोड़ रुपए दे दीजिए स्टिंग ऑपरेशन हो गया उसके बाद तिहाड़ जेल जाना पड़ा इनको उसके बाद सुधीर चौधरी तिहाड़ी इनका नाम जो है बहुत सारे लोगों ने रख दिया सुधीर तिहाड़ी नाम रख दिया तो ऐसी चीजें हुई लेकिन सार्वजनिक तौर पर जब आप एक मंत्री के तौर पर वहां पर बैठी हैं तो एक मंत्री का काम एक नेता का काम यही होता है कि सिर झुका करके कड़वी कर बातें उनको भी पीले और कहे कि हाँ ठीक है कर देंगे आपका काम कम हो जाएगा टमाटर कम होंगे चिंता हमको भी थी हमें भी जो है घर परिवार चलाना होता है कुछ भी बात मतलब कह करके इस चीज को बहुत तो नॉर्मल सा क्वेश्चन था ऐसा नहीं था तो फंसा करके डाल दिया था और सुरेश चौधरी ने कहा कि आपकी फेलियर है कि टमाटर महंगा क्यों हो गया है आपको माफी मांगनी चाहिए कि नहीं मांगनी चाहिए टमाटर महंगा हो गया इस पर आप जो है धरना प्रदर्शन क्यों नहीं कर रही इस तरह की कोई बात नहीं की थी सिर्फ इतना स्टेटमेंट था कि जब टमाटर महंगा हुआ ढाई रुपए किलो तो क्या आपके घर में भी इस बात को लेकर के कोई चर्चा होती थी बिल्कुल सिंपल सा सवाल जैसे वो था ना कि आम काट करके खाते हैं या चूस करके खाते हैं उसी तरह का सवाल पूछा था लेकिन मैडम को इतना भी बर्दाश्त नहीं हुआ ये जो है वो आज की स्थिति है अब कुछ प्रतिक्रिया मैं आपको दिखाता हूं इसको लेकर के और जो सबसे शानदार जो मुझे लगी है जिसमें कम शब्दों में सबसे ज्यादा मार करने वाली बात जो कह दी गई है वो कही है इरफान ने और क्या लिखा है जरा सुनिए इन्होंने कहा है मतलब गोद में बैठ गए हो तो सुसु भी कर दोगे क्या इसका मतलब समझ रहे हैं कि मतलब गोदी मीडिया को कहा गया कि वो गोदी में बैठी हुई है अब गोदी में हमने तुमको बैठा लिया तो इसका मतलब ये है कि तुम हमारी गोदी में बैठ करके सुसु भी करोगे चलट जैसे कर देते हैं ना कि कोई किसी को बच्चा दे दे और बच्चा जो है वो गोदी के अंदर सुसु कर दे तो आदमी जो है उस पर थोड़ा बच्चे पर भी क्लस जाता है हालांकि बच्चे को जो है क्या कलस बच्चे पे गुस्सा क्या करेगा कोई आदमी बच्चे को तो कोई जो है उसके सामने कुछ है ही नहीं कि उसको गुस्से को समझेगा या गुस्सा उसके सामने जरूरी भी है लेकिन आदमी क्लस जाता है कई बार कि देखो मेरी अच्छी खासी शर्ट थी और इसको पेंट थी और इसने पेशाब कर दिया सुसु कर दिया मेरे को कहीं जाना था बच्चे पर भी छो झाड़ देता गुस्सा झाड़ देता है तो वही बात है वो इरफान ने यहां पर कही है कि मतलब गोदी में बैठ गए हो तो क्या सुसु भी कर दोगे भाई गोदी में बैठे हो तो अब सवाल भी करोगे तुम तुम टमाटर के लिए भी पूछोगे ये बात जो कही कितनी शब्द शानदार जो है और कितनी भयंकर बात एक लाइन के अंदर कह दी वीरेंद्रा वशिष्ठ ने कहा है कि जनता की आवाज उठाने और सवाल उठाने का जिनका काम होता था जब बन गए वो सत्ता के गलियारों के पालतू तो सत्ताधारी नेताओं ने उन्हें समझ लिया फालतू ये पब्लिक है सब जानती है ब्लैक एंड व्हाइट क्या जबरदस्त इन्होंने लिखा है कि जब वो बन गए सत्ता के गलियारों के पालतू तो सत्ता के सत्ताधारी नेताओं ने उन्हें समझ लिया फालतू मतलब कि इन लोगों ने अपनी वैल्यू खुद खत्म कर दी है और मैं किसी से बात कर रहा था तो उसने कहा कि किसी ने मतलब इस घटना का जिक्र किया मैं इससे कोई फोन पे बात कर रहा था तो उसने कहा कि एक बात बताएं आपको कि बिका हुआ सिपाही और उसकी कोई इज्जत नहीं रहती है बिका हुआ सिपाही को कोई जो है वो तवज्जो नहीं देता उससे कोई डरता नहीं है उसका कोई खौफ नहीं होता है कि बिका तो हुआ है बिका हुआ सिपाही इससे क्या डरेंगे हम लोग तो वही बात जो है वही हालत आज सुधीर चौधरी की हो गई है दूसरी बात समझिए ये जो है एक और ट्विटर यूजर है अभिषेक और इन्होंने लिखा है टमाटर बोलने पर स्मृति रानी तमतमा गई कहीं इनका वो सिलेंडर याद दिला दिया जाता तो दो सुधीर चौधरी के बाद में जो पर तो जाने धरना प्रदर्शन करते थे सर पर सिलेंडर लेकर ले धरना प्रदर्शन करते थे रोड पर बैठ बैठ करके धरना प्रदर्शन करते थे सिलेंडर को लेकर सिलेंडर ग्यारह रुपए तक हो गया है बारह रुपए तक सिलेंडर पहुंच गया है क्या कहेंगी मैडम तब तो जाने फिर क्या ही होता फिर तो क्या ही होता समझ में नहीं आता दूसरी बात जो कह रहे हैं एक और ट्विटर यूजर है दिनेश और इन्होंने लिखा है कि सुधीर चौधरी जी बस थोड़े से चुक गए आज आप डिग्री पर सवाल पूछ लेते मैडम माइक फेंक करके भागती हुई नजर आती और कल आप पर एफ करवा देती मतलब कि सुधीर चौधरी ने इसमें कहा भी आगे मैं आपको पूरा घटना बताता हूं सुधीर चौधरी कह रहे थे कि आपने जो मेरे को बात कही है पलट करके मैं भी आपको वो कह सकता हूं तो वाकई अगर सुधीर चौधरी कह देते कि मैडम जी आप मेरे जेल जाने की बात कर रही है तो आपकी डिग्री को लेकर भी बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं तब तो और ना जाने क्या बवाल खड़ा हो जाता तब तो और ना जाने क्या हंगामा हो जाता आगे कुछ और देखिए सिर्फ टमाटर का जिक्र किया आज तक के पत्रकार सुधीर चौधरी ने जब केंद्रीय मंत्री स्मृति स्मृति ईरानी ईरानी से टमाटर पर सवाल पूछा तो रानी ने सुधीर चौधरी को तिहाड़ जेल की याद दिला दी केंद्रीय मंत्री की धमकी भरा लहजा देखिए इसी सत्ता के गुरूर घमंड ने देश के संस्थानों को बोना बना दिया है अब सोचिए कैमरे के ऊपर आज तक के सबसे बड़े प्रोग्राम के अंदर अगर एक पत्रकार को एक बात कही जा सकती है तो किसी विभाग के चेयरमैन वगैरह को बुला करके अपने कमरे के अंदर बुला करके क्या नहीं कहा जाता होगा सोचिए जरा इस बात को मैं तो मानता हूं कि कुछ अच्छा ही व्यवहार किया जाता होगा उनके साथ में लेकिन लोग अब कह रहे हैं कि ये बुला करके क्या कुछ नहीं करते होंगे क्या कुछ उनको डांट फटकार नहीं लगाते होंगे और कैसे जो है फिर उसके बाद में वो टुन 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 करके आगे निकल करके फटाक से उनका काम करते होंगे ये बात कह रहे हैं दूसरा सुनिए अश्विनी सोनी ये कह रहे हैं कि टमाटर पर सवाल करने पर स्मृति रानी जी ने सुधीर जी को याद दिलाया ज्यादा उड़ो मत तुम तिहाड़ी हो गुलाम सुधीर चौधरी अब तो शर्म कर ले अब लोग कह रहे हैं कि ये सुधीर चौधरी अब सुधर जाएगा या सुधीर चौधरी पत्रकारिता करने लगेगा या अभी भी वही जो है वो मुसलमान इतने प्रकार के जिहाद होते हैं राहुल गांधी ने ये तब क्यों किया था ये आंख कब मारी थी ये गले कब लगाया ये किस कब मारी तो ये सारी बातें करता रहेगा या फिर अब कोई ढंग की पत्रकारिता होगी एक और ट्विटर यूजर है और ये कह रहे हैं कि सुधीर चौधरी ने कभी सोचा नहीं होगा कि बरसों की दलाली भाजपा और मोदी के तलवे चाटने का नतीजा यह निकलेगा दलाल पत्रकारों की इज्जत इतनी ही होती है देखिए कैसे स्मृति रानी झलूस निकाल रही है आप देखते जाइए सुधीर चौधरी फिर भी मोदी का चरण चुंबन ही करेगा यह भाजपा रूबिका सबका पानी उतारेंगे मतलब कि एक पानी का होता है पानी रईमन पानी राखी बिन पानी सब सुन और पानी गए ने उभरे मोती मानस चून तो मतलब पानी जो है वो बचा करके रखना चाहिए चाहे वो आंखों का पानी हो चाहे वो इज्जत का पानी हो वो सब बचा करके जरूर रखना चाहिए पानी जिसका चला गया तो उसकी वैल्यू खत्म पानी बिन सब सुन मोती मानस चून तो चाहे वो कोई भी हो पानी के बगैर जो है कोई वो नहीं है तो ये बात कह रहे कि चाहे अंजना ओम कश्यप हो रूबिका हो ये तमाम जितने भी लोग हैं पूछ लीजिए सवाल और ये तो इन्होंने सेट कर दिया है जिस किसी की अगर थोड़ी बहुत हिम्मत भी होती होगी इधर उधर से कभी कभी चलो सवाल पूछ लेते हैं तो अब तो ये सेट हो गया कि सुधीर चौधरी को अगर जेल की याद दिलाया जा सकती है तो बाकी के लिए क्या कुछ कहा जा सकता है मालूम नहीं आगे देखिए एक और ट्विटर यूजर है राहुल और ये कहते हैं कि इतने सालों से सुधीर चौधरी सिद्दत से बीजेपी की चाटुकारिता कर रहे थे आज एक बार टमाटर पर सवाल पूछा सवाल क्या पूछा सीधा जेल का नाम लेकर के दुखती रग छेड़ दिया यह है आगे देखिए लिखती है कि अभी तक तो जनता ही सुधीर चौधरी को तिहाड़ी कहती थी स्मृति ईरानी ने भी कह दिया सुधीर चौधरी जैसे दलालों का कोई सगा नहीं होता है जिनके टुकड़ों पर पलोगे वो केवल इस्तेमाल करेगा कहीं भी कुछ गड़बड़ हुई ऐसे ही बेइज्जत किया जाएगा अगले सुनिए देवेंद्र यादव कहते हैं कि गोदी मीडिया अपना सम्मान खो चुका है आज अहंकारी स्मृति आंटी आंटी कह रहे हैं ये ने सुधीर चौधरी को उसकी औकात दिखा दी अभी भी समय है सुधीर सुधर जाओ गोदी मीडिया वालों वरना यह अहंकारी सरकार किसी को नहीं छोड़ेगी आगे देखिए कृष्णाकांत लिखते हैं कि सुधीर चौधरी का सवाल देखिए टमाटर 250-300 रुपए किलो हुआ तो क्या आपके घर में टमाटर पर चर्चा होती थी आम चूस करके खाते हैं या चिचोर कर टाइप का सवाल पूछा था उन्होंने यह नहीं पूछा कि महंगा क्यों हुआ

का डर बिठा दिया जाता है कुत्ता कुछ भी गलत कर दे तो उस आवाज से कुत्ते को डराया जाता है भाजपा के इस पालतू कुत्ते को इसकी मास्टर ने जेल शब्द के उच्चारण से आज वही डर याद दिलाया है हालांकि मैं कुत्ता कहने से मैं सहमत नहीं हूं किसी को यह नहीं कहना चाहिए लेकिन मतलब लोग बता रहे हैं कि देखिए साहब किस तरह से जो है वो इन लोगों को दस साल से जो है वो ट्रेन किया गया कि आपको सवाल नहीं पूछने हैं आपको सवाल कौन से पूछने हैं आपको सवाल क्या पूछने हैं वो बताया गया इन लोगों स्पेशल ट्रेनिंग कराई गई कि आपको राहुल गांधी में क्या सवाल खोजने हैं आपको मुसलमानों में क्या सवाल खोजने हैं लेकिन आज जब फिर से इन्होंने कहा तो सीधे सीधे एकदम एकदम से से जो जो है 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 ऐसी ऐसी मार की है, ऐसी जो है वो चीज याद दिलाई है कि सुधीर चौधरी को फिर से जो है वो सब कुछ याद आ गया कि नहीं मुझे क्या कहना और क्या नहीं कहना है आगे देखिए एमपी यूथ कांग्रेस ने लिखा है कि स्मृति ईरानी ने अपना आपा खो दिया सुधीर चौधरी का अपमान क्यों किया क्योंकि सुधीर ने स्मृति जी से टमाटर की कीमतों के बारे में पूछा लेकिन असली मजा तो कल आएगा जब सुधीर चौधरी अपने स्वाभिमान को टमाटर के सूप के साथ घोल करके पी जाएगा और कल से फिर सब कुछ भुलाकर चाटुकारिता में लग जाएगा अब सवाल जो है वो ये है कि गलती स्मृति ईरानी की है ये गलती सुधीर चौधरी की है किसकी गलती है क्या यह सुधीर चौधरी की गलती ज्यादा नहीं मानी जाएगी सरकार तो वैसे ही जो है वो बहुत मोटी चमड़ी की होती है चाहे सरकार किसी की हो बीजेपी की सरकार हो कांग्रेस की सरकार हो सरकारों में तो अहंकार होता ही है सरकारों में तो एक जो है वो दम्भ होता ही है कि हम कुछ भी कर सकते हैं हम कुछ भी कर देंगे हम कुछ भी कर रहे हैं लेकिन ये आजकल कैसा जो है वो दौर हो गया है कि पत्रकारों को उन्हीं के चैनल में बैठ करके और उन्हीं के मालिकों के सामने धमका करके कुछ चला जाए स्मृति ईरानी बाद में माफी मांगती है इसी शो में आगे चल करके स्मृति ईरानी कहती है कि सुधीर जी मैं माफी मांगना चाहूंगी कि मैंने आप पर व्यक्तिगत एक टिप्पणी कर दी आगे इसी शो में वो कहती है और फिर स्मृति ईरानी ये भी बताती है कि क्यों उनसे सवाल ना पूछा जाए कि टमाटर के घर के बारे में उनके घर पर चर्चा होती है कि नहीं होती है वो बताती है कि मेरे पति किसान है यह है सुधीर चौधरी माफ ये स्मृति ईरानी के पति ये स्मृति ईरानी के पति हैं ये और स्मृति ईरानी कहती है कि मेरे से टमाटर के बारे में मेरे घर के बारे में इसलिए मत पूछो क्योंकि मेरे पति किसान है ये जो है ये किसान है और ये टमाटर उगाते हैं अगर आप मेरे से मेरे घर के बारे में और टमाटर के बारे में पूछोगे तो फिर मुझे वो बातें भी बतानी पड़ेंगी भाई गजब की बात है हमें तो अभी पता चला है कि ये स्मृति रानी जी के पति किसान भी हैं और इनका टमाटर का भी खेत है हमने किसी किसान आंदोलन में इनको नहीं देखा अगर देखता तो मैं इनकी बाइट जरूर लेता कोई किसान आंदोलन में तेरह महीने तक चलता रहा तो कहीं पर कुछ दिखा नहीं देश में ऐसे बहुत ही कम किसान होंगे जो शायद उस किसान आंदोलन का समर्थन ना किया हो एक बार तो दिल से किया ही होगा भले ही उसमें भाजपा की वजह से आप आ पाए हो या नहीं आ पाए हो खैर लेकिन एक बात को आप और समझिए कि अगर ये किसान है इनके पति तो वैसे भी स्मृति ईरानी जी को जो है वो सुधीर चौधरी ने कह देना चाहिए था कि भाई हमारे घर तो कम से कम टमाटर भिजवा दो चलो जेल की बात कह दी ये बात कह दी माफ़ी भी मांग रहे हो चलो ठीक है अब टमाटर पाँच सात किलो भिजवाई दो जो आपके खेत में आपके पतिदेव उगाते हैं कितनी गजब की बात है ना और ये सोच करके देखिए जो सबसे बड़ी बात है कि अब जो है वो दो हजार चौबीस में जब सत्ता से सवाल पूछने का असली समय आएगा तब अगर ये लोग फिर भी चुप हो जाएंगे कि जेल की डर की यात्रा फला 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 के नाम से तो फिर उसके बाद में अगर कहीं पर बीजेपी सत्ता में आती है तो छोड़िए हमारा जैसे लोगों का क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो एक अलग चीज़ है हम लोग तो वैसे भी कुछ कर रहे हैं वैसे भी कुछ और कर लेंगे चलिए ठीक है और मालूम नहीं कि ये कितने किसान है कि नहीं है लेकिन हम तो किसान हैं भाई खुले तौर पर किसान है बचपन से लेकर के बुजुर्गों से लेकर के ना जाने कितनी पीढ़ियों तक हमें तो सब यही बताया गया कि हम तो किसानी करते रहे हैं और हमने खुद किसानी की है तो हम तो टमाटर भी उगा लेंगे लेकिन इन साबों का क्या होगा हम तो किसान के बेटे हैं साहब हमें तो मालूम है टमाटर कैसे होगा भिंडी कैसे होगी या गेहूं कैसे होगा सरसों कैसे होगी हम कर लेंगे अपनी खेती किसानी हमारे तो खेत अब भी है ठीक है हम अपने खेतों में फिर लौट जाएंगे कौन से फर्क पड़ता है लेकिन अगर तुमने सुधीर चौधरी जैसे लोगों ने अगर आंखें नहीं खोली और इनसे सवाल नहीं पूछा और ऐसे ही आरती की थाली उतारते रहे उतारते रहे उतारते रहे उतारते रहे, उतारते रहे। तो दो हजार चौबीस के बाद में फिर से जब आएंगे तो कैसी आरती की थाली फिर इनकी उतारी जाएगी उस बात को सोचिए और सुधीर चौधरी की तो अब वो उम्र भी नहीं रही कि जाकर के टमाटर के खेतों में कहीं पर जो है वो टमाटर तोड़ने का भी काम कर ले उगाने की तो बात छोड़ दीजिए कि टमाटर तोड़ करके जो है वो दिहाड़ी कर ले तो खैर सुधीर चौधरी जिनको तिहाड़ जेल में दिहाड़ी कह गया और तो तिहाड़ जेल की याद जो है वो मैडम ने याद दिला दी आप बताइए इसको सत्ता का अहंकार कहें स्मृति ईरानी जी की हाजिर जवाब भी कहें स्मृति ईरानी ने जो माफी मांगी उसको उनकी दरिया दिली कहें क्या कहें इसको किस तरह से लोग इसको याद रखेंगे आने वाले समय में कि केंद्रीय मंत्री मोदी जी के कैबिनेट की खास मंत्री वो गई थी और उनसे एक सवाल पूछा और उन्होंने ये जवाब दिया आने वाले समय में इसको कैसे याद किया जाएगा नीचे कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर लिख करके बताइए इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए लोगों तक पहुंचाइए